विंटर का सीज़न चल रहा है और इस मौसम में बहुत लोगों को जुकाम या फिर खांसी हो जाती है। और ये खांसी दूर करने के लिए बहुत से लोग कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं। और अगर आप भी कफ सिरप पीने के बाद तुरंत पानी का इस्तेमाल करते हैं तो फिर रुकिए, आप अपने पैसे बर्बाद कर रहे हैं। ज़्यादातर कफ सिरप का काम होता है कि आपके गले में एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाना, जिससे कि आपकी खांसी शांत हो सकती है। और जब आप तुरंत पानी लेते हैं तो फिर एक कफ सिरप लेयर बनने से पहले पेट में चली जाती है और उस सिरप का असर पूरा जीरो हो जाता है। और ये रूल हमेशा याद रखें, सिरप लेने के बाद कम से कम 15 से 20 मिनट तक कुछ खाना नहीं है और पानी भी पीना नहीं है। शेयर दिस कॉमन मिस्टेक विथ योर फैमिली एंड सब्सक्राइब दिस चैनल फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव कंटेंट्स।